हाय फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं टैपिड नॉइज़ के बारे में, जो कि बहुत लोगों को इशू है। नए BS4 के बाद में ज़्यादा ये इशू दिखने लगा है कि न्यू बुलेट में ही ज़्यादा टैपिंग की नॉइज़ आती है। तो आज हम उसके बारे में बात करने वाले हैं, सो दैट आपको थोड़ा क्लैरिटी हो कि टैपिड नॉइज़ किसको बोलते हैं और क्या होता है एक्चुअल में। क्या पता वो टैपिड नॉइज़ ना भी हो, ठीक है। इतनी नॉर्मल नॉइज़ तो आती ही है बुलेट में। आप सर्विस सेंटर वाले के पास जाते हैं, उनके पास बात करते हैं तो भी वो बोलते हैं कि टैपिड नॉइज़ नहीं है, इतना तो आता ही है बुलेट में। तो कितना तक लिमिटेशन होती है, क्या पता आपको लाइव में थोड़ा सुनाई ना दे, थोड़ा कम सुनाई दे, बट थोड़ा सा मैं आपको बाद में बात करते हैं। पहले मैं आपको टैपिड नॉइज़ सुनाता हूँ, फिर हम देखते हैं कि टैपिड नॉइज़ कितने तक का अवेलेबल है। तो पहले मैं इसको ऑन करके आपको साउंड सुनाता हूँ, रुकिए। आप ये इंजन नॉइज़ सुन सकते हैं, इसमें एक थोड़ी आवाज़ आ रही है, चक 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 चक, और टक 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 भी आवाज़ आ रही है। चक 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 जो साउंड आ रहा है वो चारकोल कनेक्टर से आ रहा है, ठीक है। एंड ये जो टैपिंग नॉइज़ है इतना नॉर्मल है। थोड़ा रेस देता हूँ मैं आपको और फिर बताता हूँ कि थोड़ा कितना तक। आप देख रहे हैं थोड़ा टॉपिंग नॉइज़ थोड़ा इंक्रीज हो रही है। मैं इंजन बंद कर देता हूँ ताकि हम बात कर पाए प्रॉपर्ली। ये जो आपने चक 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 की एक दो साउंड आ रही है, टक टक टक, और एक चक चक चक, दो आवाज आ रही है। चक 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 जो साउंड आ रही है वो चारकोल कैनिस्टर से आ रही है, टक टक टैपिंग नॉइज़ की है। तो ये थोड़ा बहुत जो नॉइज़ होता है वो इंजन में आता ही है टैपिड रॉड की वजह से, तो उस पर ज़्यादा परेशान ना हो, ठीक है। एंड अगर आपको फिर भी ज़्यादा लग रही है, ठीक है, तो क्या होता है कि मैकेनिक लोग बोलते हैं ठीक कर देंगे, हो जाएगा मुझसे, बट वो टेम्परेली होता है, ठीक है। वो नॉइज़ आफ्टर 1 मंथ, 2 मंथ, 3 मंथ, 6 मंथ के बाद दोबारा वो सेम नॉइज़ आना शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो वो जो सोल्यूशन होता है वो टेम्परेरी सोल्यूशन होता है, तो उसके ऊपर ज़्यादा फोकस उतना मत कीजिए, ठीक है। इंजन यूसी इंजन में टैपिड नॉइज़ का छोटा मोटा रहता ही है, थोड़ा 19-20 का फ़र्क रहता ही है। तो उस पर ज़्यादा थोड़ा इग्नोर मारने की कोशिश करिए, उतना ज़्यादा ध्यान मत दीजिए। ये जो साउंड मैंने आपको सुनाया इंजन का वो उतना नॉर्मल रहेगा, ठीक है। तो ये डाउट बहुत लोगों का है, तो मैं इसीलिए ये वीडियो खास तौर पर बनाना चाहता था ताकि आप लोगों को ये डाउट क्लियर कर सकूँ। आई होप आपको एक पॉइंट क्लियर भी हुआ होगा। एंड जस्ट अगर आपको पसंद आया तो थम्स अप जरूर कीजिएगा इस वीडियो को, एंड लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करिएगा, शेयर भी बिंदास कीजिएगा, ठीक है। लव यू ऑल, जस्ट टेक केयर, बाय।